महादेव सभी को। इस बढ़ती हुई काम की आबादी को देखकर मन नहीं करता कुछ करने को, लेकिन मन किया कि कुछ चटपटा सा बनाया जाए। तो सबसे पहले चने को प्रेशर कुक करते हैं। उसके बाद पैन में ऑयल, रेड चिली पाउडर, धनिया पाउडर, जिंजर गार्लिक का पेस्ट को मिक्स करते हुए सॉल्ट को ऐड करते हैं, देन चाट मसाला एंड कॉर्नफ्लावर पानी डालकर चने को ऐड कर देते हैं। चने को फ्राई करते हुए आखिरकार मेरा आलसपन हार गया और मेरा चटोरी ज़बान जीत गई। अब खाओ और